चलो गाइस पुणी तार स्वागत कर मो यूट्यूब चैनल को। तो आज आम सीखा केमती रिंगटोन सेट करवा कि चेंज करवा। तो फास्ट एटा vivo 1820 मॉडलटार। तो फर्स्ट आपको सेटिंग को जाइए साउंड एंड वाइब्रेशन ने क्लिक करेंगे। साउंड एंड वाइब्रेशन ने क्लिक कलापर आपणकर सिम अनुसार आप सेव करेंगे। मु सिम 2 इनकमिंग रिंगटोन क्लिक कली। आपको ये सिस्टम रिंगटोन देखा बहुत सारा मिल जाए बट आपण रेकर्डिंग्स रखुंट तो कस्टम रिंगटोन ने क्लिक करेंगे। तापर ये कस्टम रिंगटोन आपड़ जहाँ रेकर्ड करते से डाउनलोड करते साड़ा भी थी। तो मुझे आपको डाउनलोड देखीदेली। रेकर्ड रे क्लिक करके रेकर्ड करके देखीदेवी मैंने रेकर्ड जहाँ थी मुझे रखी तुम्हारे थे तुम्हारे आप भी रखिपारे। नेक्स्ट आप सिम 2 कि 1 रे सेम प्रोसेस करेंगे। हो तो नुआ टेक वीडियो सब्सक्राइब करेंगे। बाय बाय।